एक दिन फियोना लोमड़ी जंगल के मेले में जा रही थी। उसने अपनी छोटी सी टोकरी में 4 रंग बिरंगे गुब्बारे रखे, एक नीला, एक लाल, एक पीला और एक हरा। लेकिन अरे बाप रे, जैसे ही हवा का झोंका आया, सारे गुब्बारे फुर्र करके उड़ गए आसमान में। ओ नन्हे गुब्बारों, वापस आओ। उसी समय टिम्मी तोता ऊपर उड़ता हुआ आया। उसने पूछा, क्यों रो रही हो फियोना? फियोना ने बताया तो टिम्मी बोला, 1 मिनट रुकना। वो उड़ता गया और आसमान से 2 गुब्बारे पकड़ लाया। और फिर भी वो तोता रोने लग जाता है क्योंकि उसको किसी ने लाइक और सब्सक्राइब